जी, अस्सलाम वालेकुम। माहद पबजी प्रो चैनल में आपको वेलकम। अच्छा, मैं आज आपको बताने लगा हूँ कि रेडमी नोट 9 प्रो में एक इशू आ रहा है पबजी में। हैंड फ्री में जो है ना वॉइस जो है ना आपकी प्रॉपर जो है ना वो नहीं आती, आपकी साउंड्स नहीं आते, स्टेप नहीं आते आपको। तो इसका मैं आज आपको सोल्यूशन बताता हूँ कि बहुत ही सिंपल सोल्यूशन है इसका। मतलब बिल्कुल बेहतर तो नहीं हो जाएगी, लेकिन बहुत बेहतर हो जाएगी। जो नॉर्मली पहले आ रही है उससे बहुत तेज़ आवाज़ आएगी। जस्ट सिंपली आपने जाना है गो टू सेटिंग, नाउ टाइप रीजन। रीजन जो है ना वो ऑलरेडी जो पाकिस्तान में है वो उनका पाकिस्तान होगा, जो इंडिया में है उनका इंडिया होगा। हमारा पाकिस्तान में है तो देन हमने सर्च करना है यहाँ पे स्विट्ज़रलैंड। स्विट्ज़रलैंड सर्च किया, इसको हमने सेलेक्ट कर लेना है। स्विट्ज़रलैंड को सेलेक्ट करके आपने एक दफ़ा अपना फ़ोन जो है रिबूट करना है। देन आपने पबजी ऑन करनी है, तो इंशाल्लाह जो है ना होपफुली कि आपका जो साउंड वो पहले से बहुत बेहतर हो चुका होगा। थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।